हाय बच्चों, हेलो बच्चों, मैं हूँ हम्टी ट्रेन। चलो आज सीखते हैं फलों के बारे में और मिलते हैं हमारे फल दोस्तों से। चलो ढूंढते हैं एप्पल को। मैं देख रहा हूँ एप्पल को उस पेड़ पे बैठे हैं। हाय एप्पल, कैसे हो? मैं ठीक हूँ हम्टी, तुम्हें देख के अच्छा लगा। क्या मैं तुम्हारे साथ आ सकती हूँ? बिल्कुल, आ जाओ। देखो संतरे को जो उस बेंच पे बैठा है। हाय हम्टी, क्या मैं तुम्हारे साथ आ सकता हूँ? चलो अनानास को ढूंढते हैं। मैं देख रहा हूँ अनानास को जो कूद के आ रहा है। गुड मॉर्निंग अनानास, क्या तुम हमारे फलों के ट्रेन में सफर करना चाहोगे? बिल्कुल, पर क्या मैं मेरी दोस्त तरबूज को साथ ले सकती हूँ? प्लीज हमारे साथ चलो तरबूज। मैं देख रहा हूँ स्ट्रॉबेरी को जो लेक के पास नाच रही है। कहाँ जा रही हो स्ट्रॉबेरी इतनी जल्दी में? मैं जा रही हूँ पहाड़ों पे। तो फिर हमारे साथ ही क्यों नहीं चलती? हम सब वहीं जा रहे हैं। धन्यवाद हम्टी। मैं देख रहा हूँ नींबू को मशरूम घर के पीछे। हेलो हम्टी, तुम्हें देख के अच्छा लगा। क्या मैं तुम्हारी फ्रूट ट्रेन में आ सकती हूँ? क्यों नहीं नींबू, तुम हमारे साथ आ जाओ। वो देखो आम उस घर के ऊपर। हेलो हम्टी, हेलो मेरे फल दोस्तों। मैं अपने दोस्त अंगूर को मिलना चाहता हूँ जो आगे है। क्या तुम मुझे साथ में लोगे? क्यों नहीं, चलो अंगूर से मिलते हैं। वो रहा तुम्हारा दोस्त अंगूर, मिस्टर आम। चलो अंगूर, हमारे साथ आ जाओ। हम जल्द ही केले से मिलेंगे। मुझे बहुत खुशी होगी। वो रहा केला अपने मनपसंद खिलौनों के साथ, और वो रहा अमरूद उसके साथ। हेलो दोस्तों, हमारे ट्रेन पे आओ और सफर के मजे लो। हाय, मैं हूँ गाजर, मुझे भी साथ ले चलो। बिल्कुल गाजर। मैं बहुत खुश होता हूँ मेरे फलों के ट्रेन में सफर करते हुए। तो सीखते रहो बच्चों, हम फिर मिलेंगे। सी यू बच्चों। Singing by Harpul Gujar. Music by Happy Brothers Studio, Udaypur Wadi. आए तो रानी